सर्दी, खांसी, एलर्जी, अस्थमा, सूखी खांसी, सामान्य खांसी, काली खांसी, कोई भी खांसी हो, आजकल हर घर में कोई न कोई व्यक्ति, चाहे बच्चे हों, छोटे हों, बड़े हों, खांसी से ज़रूर पीड़ित है। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आयुर्वेद से जुड़ी जानकारियाँ आप तक पहुँचती रहें। साथ ही साथ जानकारी को अपने दोस्तों में शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि समय समय पर आयुर्वेद से जुड़ी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, आजकल बदलते मौसम, खान पान की वजह से चाहे छोटे बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, उनको खांसी हो जाती है। छोटी सी ही अगर वो अपने खान पान में चेंजेस करते हैं या मौसम बदलता है तो उनको पहले सर्दी होगी, फिर उनकी खांसी चालू हो जाएगी और आप और आपके परिवार के लोग इससे काफ़ी परेशान हो जाते हैं और वहीं मार्केट में जाके कफ सिरप ले आते हैं जो काफ़ी शरीर के लिए हार्मफुल होता है। दोस्तों, हम आपके लिए एक ऐसी दवाई आज लेके आए हैं जो पूर्णतः आयुर्वेदिक है, साथ ही साथ इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप इसे एक काढ़ा की तरह मान सकते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, दिव्य सुसारी प्रवाही। दिव्य ये पतंजलि आयुर्वेद द्वारा बनाई गई दवाई है जो अगर आपके घर में कोई भी व्यक्ति, चाहे आप बच्चे हों, बूढ़े हों, बड़े हों, अगर आप उनको आज के डेट में जैसे ही मौसम बदलता है तो उन्हें सर्दी हो जाती है, या ऐसे लोग जिनके जो थोड़ा सा ही धूल या डस्ट उनके शरीर में जाता है नाक के माध्यम से तो उन्हें खांसी आना चालू हो जाती है, या फिर उन्हें अस्थमा की शिकायत है, या फिर उन्हें सूखी खांसी आती है, यानी कफ नहीं निकलता, बस खांसते रहते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि रात रात भर उनको खांसी का नींद नहीं आती, सो नहीं पाते हैं। या फिर कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी नाक जाम हो जाती, इतना वो हो जाता है कि नाक जाम हो जाती है और वो भी नहीं सो पाते। तो अगर ऐसी कोई समस्या है, या फिर ऐसे लोग जिनको कफ जो है फेफड़े में जाके सूख गया है, वो नहीं निकल रहा है, इसलिए फेफड़ा पूरी तरह से, जैसे फेफड़े का जो काम होता है आपके O2 ऑक्सीजन को खींचता है और CO2 को निकालता है, तो पूरी तरह से नहीं फूल पाता है और ना सिकुड़ पाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे आपको खांसी आना चालू हो जाती है। तो अगर ऐसी कोई समस्या है तो आप इस दवाई का इस्तेमाल ज़रूर करें। ये दवाई आपको काफ़ी कारगर है और आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगी, तो आप भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बात करें इसके सेवन विधि की, तो सेवन विधि बहुत सामान्य है। आप 24 घंटे में 2 बार ले सकते हैं। आपको अगर छोटे बच्चे को दे रहे हैं, 3 साल से ऊपर है, 3 ईयर अबव है, तो आप उन्हें 5 ml दे सकते हैं। या फिर अगर बड़े बच्चे हैं, एडल्ट बच्चे हैं या एडल्ट लोग हैं तो उन्हें 20 ml लेना होता है। ये खाना खाने के आधा घंटे बाद लेना है आपको, और इसको पीने के बाद आपको कम से कम 1 घंटे तक पानी ना पिएं या कुछ भी खाए पिए नहीं, तभी इसका रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। अगर आप पानी पी लेते हैं तो इसका रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि कफ सिरप पीने के बाद पानी नहीं पिया जाता है ना। अब बात करें इसकी दोस्तों प्राइसिंग की, तो प्राइस भी इसका काफ़ी कम है। इसकी प्राइस आपको मात्र 80 रुपये में उपलब्ध है। आप इसे किसी भी पतंजलि स्टोर से, मेडिकल स्टोर से या फिर पतंजलि चिकित्सालय में जाके ले सकते हैं। हाँ, इसमें ये आपको जो लोग शुगर पेशेंट हैं, जिनको मधुमेह की शिकायत है, शुगर की शिकायत है या उनकी ट्रीटमेंट चल रही है, तो वो लोग इस दवाई का इस्तेमाल ना करें। उनके लिए पतंजलि ने सुसारी वटी बनाया हुआ है, एक टेबलेट फॉर्म आता है वो बनाया हुआ है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, इसको लेने से पहले आप किसी भी चिकित्सालय में जाके या आयुर्वेदिक डॉक्टर से कंसल्ट करें, उनसे सलाह से, उनकी देख रेख में इस दवाई का आप सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर करें। आप अपने दोस्तों में, रिलेटिव में अगर कोई व्यक्ति खांसी, सर्दी या अस्थमा से परेशान है, उनकी तकलीफ दूर नहीं हो रही है, उन तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं ताकि ये जानकारी उन तक पहुंच सके और इस चीज़ का वो लाभ ले सकें। दोस्तों, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ अगर कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट ज़रूर करें, हम आपको जानकारी वहाँ तक पहुँचाएँगे। तब तक दोस्तों स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।